आज खोले हैं हेड हमने। इसके अंदर ट्रैक्टर है 750, इसके अंदर ईजीआर लगा हुआ है। उस ईजीआर का नुकसान ये है अपना एग्जॉस्ट वाल्व, ये लगभग साफ है। और ये इनलेट वाले में देखो कितनी मिट्टी है। ये सिर्फ ईजीआर के कारण है। ईजीआर को लगाने का कोई फायदा नहीं है, इसको हटवाने से इंजन की लाइफ लॉन्ग हो जाएगी, ज़्यादा चलेगा इंजन। तो आप देख सकते हैं, आपको ये पेचकस डाल के दिखाना। ये इनलेट वाला है, इसके अंदर बहुत मिट्टी है। ये वाला है एग्जॉस्ट वाला, ये लगभग साफ है, इसके अंदर कोई मिट्टी नहीं है। इसके अंदर इतनी मिट्टी नहीं है, ये सिर्फ ईजीआर का